हेलो एंड वेलकम टू इंग्लिश कंपनी। आज हमारे पास बहुत सारी चीजें हैं सीखने के लिए। वी विल लर्न अबाउट हाउ पैरेलल स्ट्रक्चर्स वर्क, स्पेशली जब आपको इंग्लिश बोलनी होती है, प्रेजेंटेशन देनी होती है, एंड हाउ टू साउंड मोर पॉलिश्ड एंड प्रोफेशनल। दैट्स इट। ठीक है। सो अगर आपको नहीं पता तो हमारी सीरीज क्या है, हम मंडे को कर रहे हैं ग्रामर, और ये पूरा कोर्स कुछ चल रहा है। वेंसडे को वी आर डूइंग वोकैब फॉर इंग्लिश, स्पेशली स्पोकन इंग्लिश। जो मंडे वाला ग्रामर भी है, दैट्स आल्सो फॉर स्पोकन इंग्लिश। उसके अलावा सैटरडे फ्राइडे को देर इज वन मोर सेशन विच इज मोर टू डू विद स्पोकन इंग्लिश, जहां पर हम अलग अलग तरीके के सेंटेंसेस और स्ट्रक्चर्स को देख रहे हैं। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, एक नोटबुक निकाल लीजिए, अपने नोट्स बनाइए एंड लर्न फॉर फ्री। ठीक है। So parallel structure in presentation to sound polished and professional। ठीक है, स्टार्ट करें आज का सेशन। टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बहुत कुछ है सीखने को और बहुत सारे नोट्स बनाने होंगे। ठीक है। फर्स्ट, नो नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट इज पैरेलल स्ट्रक्चर। सबसे पहले पैरेलल स्ट्रक्चर को देखो और रूल को समझने की कोशिश करते हैं। सी, हम इंग्लिश में पढ़ेंगे, ठीक है, तो 60% इंग्लिश एंड 40% हिंदी, और 50% और 50% और आसपास रेशियो रहेगा। ठीक है। देखो, जस्ट अंडरस्टैंड द आइडिया व्हाट इज पैरेलल। पैरेलल क्या होता है? पैरेलल होता है। ठीक है। तो ये पैरेलल लाइंस हो चुके हैं, ये पैरेलल लाइन है। ठीक है। सो पैरेलल स्ट्रक्चर मींस यूजिंग सेम ग्रामेटिकल फॉर्म फॉर आइटम्स इन अ लिस्ट और सीरीज। इट क्रिएट्स बैलेंस, रिदम एंड मेक योर स्पीकिंग इजियर टू फॉलो। यानी कि मान लीजिए आपका जो नाउन है, आपका जो वर्ब है, आपका जो एडजेक्टिव है, वो एक दूसरे के साथ मैच हो जाना चाहिए। ज्यादातर प्रोफेशनल स्पीकर्स ऐसे ही बोलते हैं और ऐसे ही लिखते भी हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं किसी मीटिंग में जाके बोलूं या इंटरव्यू में जाके बोलूं, आई लाइक टू रीड एंड डांसिंग, तो ये हो जाएगा गलत। मुझे इसे बेटर करना है, तो मुझे क्या बोलना चाहिए? आई लाइक टू रीड एंड टू डांस। और अब हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स में इसको समझने की कोशिश करेंगे, काम कैसे करेगा, ताकि आपको मेथड समझ में आ जाए। नोटबुक निकाल लीजिए। अब एक बेसिक आइडिया मैंने आपको देने की कोशिश करी है कि आपको पैरेलल चीजें रखनी है, बट पहले हम स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। यहां पर आपको बिल्कुल क्लैरिटी हो जाएगी। तो हम फर्स्ट आते हैं कि मिस्टेक क्या करते हैं लोग। सो इनकरेक्ट या फॉल्टी क्या होता है? इन दिस प्रोजेक्ट वी प्लान एग्जीक्यूट एंड रिव्यूइंग रिजल्ट्स। कभी ऐसे नहीं बोलेंगे। करेक्ट सेंटेंस पर आता है, बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट क्लियर कर लेंगे। ठीक है। इन दिस प्रोजेक्ट वी प्लान एग्जीक्यूट एंड रिव्यू रिजल्ट्स। रिव्यूइंग नहीं होगा, यानी कि जब आपने वर्ब को उसकी एक बेस फॉर्म में रख दिया है तो बाकी सब भी बेस फॉर्म में रहने वाला है। अगर ये सब आईएनजी में होता तो बाकी सब भी आईएनजी के साथ चला जाता। ये ग्रामर को और डिटेल में हम बाद में सेशंस में देखते रहेंगे, इसलिए आप फॉलो करते रहिएगा। जैसे फॉर एग्जांपल, टुडे अ टीम विल प्लान स्ट्रेटजीज, एग्जीक्यूट टास्क एंड रिव्यू आउटकम्स। समझा? सिंपल है। तो यानी कि सब कुछ एक जैसा चल रहा है, स्ट्रेटजीज, टास्क एंड आउटकम्स। ठीक है। क्लियर? वापस समझते हैं। द बेनिफिट्स इंक्लूड सेविंग टाइम, कॉस्ट रिडक्शन एंड इट improves क्वालिटी। नहीं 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 नहीं। द बेनिफिट्स इंक्लूड सेविंग टाइम, रिड्यूसिंग कॉस्ट एंड इंप्रूविंग क्वालिटी। सब कुछ किसमें चला गया? आई एन जी। कॉस्ट को क्या कर रहे हैं? रिडक्शन नहीं, रिड्यूसिंग। इम्प्रूव्स नहीं, इम्प्रूविंग। ये गलतियां करते हैं हम लोग स्पोकन इंग्लिश में भी। इसको देखते हैं। सेविंग टाइम, रिड्यूसिंग कॉस्ट एंड इंप्रूविंग क्वालिटी। आईएनजी, आईएनजी, आईएनजी। क्लियर? एक साथ चलेगा। वापस करते हैं। गुड लीडर्स मोटिवेट, इंस्पायर एंड गिविंग फीडबैक। ना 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 ना, गुड लीडर्स दे मोटिवेट, दे इंस्पायर एंड गिव फीडबैक। तीनों एक ही फॉर्म में चला। मोटिवेट, इंस्पायर, फीडबैक। अब आईएनजी नहीं आया। जब आईएनजी नहीं आया तो किसी के साथ भी नहीं आया। ठीक है। As a leader, you motivate your team, inspire innovation, and give constructive feedback. Clear? समझ आ रहा है? ये सीखना, ये इंप्रूव करना है, तभी कॉन्फिडेंस आएगा कि ओ मैं सही बोल रहा हूँ। वी नीड टू रिसर्च, डेवलप एंड लॉन्चिंग द प्रोजेक्ट। नहीं, वी नीड टू रिसर्च, डेवलप एंड लॉन्च द प्रोडक्ट। सॉरी, प्रोडक्ट। ठीक है। रोड मैप और अ रोड मैप, research the market, develop the prototype, and launch next quarter. She enjoys presenting, networking, and attend conference. नहीं, she enjoys presenting, networking, and attending conference.
तीनों आईएनजी में चला गया। आई लव प्रेजेंटिंग आइडियाज, नेटवर्किंग विद एक्सपर्ट्स एंड अटेंडिंग इंडस्ट्री इवेंट्स। सिंपल, क्लीन, क्लियर। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। और हाँ, हमने अपना एक कोर्स लॉन्च किया है। आप बायो में जाके अगर लिंक देख चेक करेंगे या डिस्क्रिप्शन में भी जाके लिंक चेक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। इट्स अ वोकैबुलरी प्रोग्राम। ठीक है, जहां पर यू कैन एक्चुअली लर्न समवेयर अराउंड 2000 वर्ड्स इन 60 डेज। स्ट्रक्चर्ड तरीके से है और ऐसे वर्ड्स हैं जो स्पोकन इंग्लिश में काम आएंगे आपको। दोबारा करते हैं। Mixing noun, verb, adjectives in a list. Our goal: increase sales, customer satisfaction, and be innovative. थोड़ा बेटर करते हैं। Our goals: increase sales, improve customer satisfaction, and foster innovation. आप कहोगे यार सर ये इस पे गलत क्या है? देखो, हर बार हमने क्या किया? इंक्रीज सेल्स, कस्टमर सेटिस्फैक्शन, बी इनोवेटिव। इंक्रीज सेल्स, इंप्रूव कस्टमर सेटिस्फैक्शन। इम्प्रूव सेल्स को क्या किया है? इंक्रीज किया है। कस्टमर सेटिस्फैक्शन को क्या किया है? इम्प्रूव किया है। इनोवेशन को क्या किया है? फॉस्टर किया है। एवरीथिंग इज मॉडिफाइड बाय समथिंग। ठीक है, हर एक से पहले कुछ मॉडिफिकेशन के लिए आ रहा है। तो पूरा देखो कैसे बोलेंगे? इंक्रीज सेल्स, इंप्रूव सेटिस्फैक्शन एंड फॉस्टर इनोवेशन। सिंपल। द ऐप इज फास्ट, रिलायबल एंड हैज ग्रेट फीचर्स। ऐसे तो इसमें क्या गलत है? द ऐप इज फास्ट, रिलायबल एंड फीचर रिच। Simple. Why choose us? Fast performance, reliable service, feature rich design. ये इम्प्रूव कर लो, लिख लो इन सेंटेंसेस को क्योंकि ये बहुत काम आएंगे। स्किल्स रिक्वायर्ड कम्युनिकेशन, टीम वर्क एंड टू लीड प्रोजेक्ट। नहीं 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 नहीं। स्किल्स रिक्वायर्ड कम्युनिकेशन, टीम वर्क एंड प्रोजेक्ट लीडरशिप। समझ आ रहा है? ठीक है। रिक्वायर्ड स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन, टीम वर्क एंड प्रोजेक्ट लीडरशिप। The event was exciting, informative, and people enjoyed networking. नहीं, the event was exciting, informative, and enjoyable for networking. छोटे छोटे एरर को इम्प्रूव करना है तो इसीलिए पैरेललिज्म समझ में आना चाहिए क्योंकि लोग ये सिली मिस्टेक्स बहुत करते हैं। अब आते हैं नॉट ओनली बट ऑल्सो इन सिमिलर पेयर्स। ये सीख लिया तो काफी चीजें क्लियर हो जाएंगी आपकी। देखो, नॉट ओनली डज इट सेव टाइम बट ऑल्सो रिड्यूसिंग कॉस्ट। नहीं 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 नहीं, नॉट ओनली इट सेव टाइम बट ऑल्सो रिड्यूसेस कॉस्ट। यानी कि दोनों का स्ट्रक्चर पैरेलल, सेम ग्रामेटिकल फॉर्म होनी चाहिए तब जाके पैरेलल स्ट्रक्चर बनता है। द टूल नॉट ओनली सेव्स टाइम बट ऑल्सो रिड्यूसेस कॉस्ट सिग्निफिकेंटली। The plan is both effective and it works well. The plan is both effective and efficient. ये नहीं आएगा। ठीक है, अब इसको आप कैसे लिख सकते हो? The strategy is both effective and efficient. Clear? Either we innovate or falling behind competitors. Either we innovate or we fall behind competitors. बहुत छोटी मिस्टेक्स हैं, थोड़ा ट्रिकी सेशन हो जाता है। Either we innovate aggressively or we fall behind. समझ आया? अब हम मिलेंगे वेंसडे को, वोकैब डे वाले दिन। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकन। वहां मिलते हैं और अपनी प्रेजेंटेशन में ये सिली मिस्टेक्स इंप्रूव कर लेना, नोट्स बना लेना ताकि काफी सारी चीजें जल्दी से बेटर हो जाए। सी यू ऑन